फोटोनिक्स का ब्रांड का आया है कीबोर्ड। ये बहुत सुंदर है देखने में भी, और इसका फंक्शन कुछ अलग है, हटके है, कुछ यूनिक है, इसी कारण इसको रिव्यू कर रहा हूँ। देखिए ये आपका फोटोनिक्स का है कीबोर्ड। ये पिंक कलर में है, बहुत अच्छा कलर है, पिंक और वाइट कलर में है। इसमें फंक्शन एक एक्स्ट्रा क्या है, इसमें आपका वायरलेस है, साथ में आपका ब्लूटूथ भी दिया हुआ है, देख सकते हैं आप, ब्लूटूथ का भी ऑप्शन दिया है। और इसमें एक और ऑप्शन यहाँ पे दिया है आपका मोबाइल होल्डर के लिए, यानी मोबाइल रख के भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें वायरलेस कीबोर्ड विथ ब्लूटूथ 2.4 गीगाहर्ट्ज़ रिसीवर के साथ दिया गया है। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। इसका मॉडल देख सकते हैं, इसका मॉडल है आपका POR2206 मॉडल है। ये आपका 1 ईयर वारंटी के साथ आ रहा है ये कीबोर्ड। इसका MRP है 2499। चलिए इसको खोलते हैं, इसके अंदर देखते हैं कैसा है। ये देखिए, इसके अंदर एक दिया गया है, इसका कंपनी का है, QR वगैरह के लिए दिया गया हुआ है, इसका डिटेल वगैरह। एक आपका कीबोर्ड दिया हुआ है, इसमें बताया गया है कि कैसे क्या करना है। इसमें दिया हुआ है कि फंक्शन F1 दबाने के बाद ब्लूटूथ मोड ऑन हो जाएगा, ये सब ऑप्शन दिया गया है। इसमें आपका सब कुछ इसमें दिया गया हुआ क्या क्या है इसमें, और क्या देखते हैं। इसका कीबोर्ड निकाल के, ये रहा इसका कीबोर्ड, पैकिंग तो अच्छा है। ये देखिए कितना खूबसूरत है कीबोर्ड, देख सकते हैं। यह मोबाइल होल्डर है, या मोबाइल रख सकते हैं आप, कोई भी चीज़, मोबाइल वगैरह इस तरह करके आप रख सकते हैं, मोबाइल वगैरह कुछ भी इस तरह रहेगा। ये बहुत स्मूथ बटन है, देखने में भी बहुत खूबसूरत है, आपका वाइट और पिंक के साथ है, बहुत बेहतरीन है ये। इसका प्राइस भी कुछ ज़्यादा नहीं है, ये प्राइस लमसम 850 से 900 के बीच में आ जाता है ये कीबोर्ड। किन्हीं को लेना भी है तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। ये कंप्यूटर वर्ल्ड दुमका में से मिल जाएगा आपको। ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है, कीबोर्ड बहुत स्मूथ है, चलाने में बहुत आराम होगा कीबोर्ड करने, टाइप वगैरह करने में।